हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल शिव टेक स्मार्ट में। आज आप लोगों के लिए बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहा हूं और अगर आपका बजट 30,000 के आसपास है तो आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल वीडियो रहने वाला है। और आज इसी वीडियो के अंदर मैं इस पीसी को बिल्ड करके आपको बताऊंगा और मैं क्या क्या कंपोनेंट्स इसमें यूज करने वाला हूं। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल वीडियो रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। Audio Jungle. सबसे पहले मैं इस पीसी में जो मदरबोर्ड लगाने जा रहा हूँ वो मदरबोर्ड है गीगाबाइट का H410MH M.2 वाला है। ये NVMe SSD का वाला इसमें स्लॉट मिल ही रहा है अपने को। LGA 1200 सॉकेट के साथ आता है। और जो सेकंड में जो इसमें मैं प्रोडक्ट लगाने जा रहा हूँ वो है Intel 10 जनरेशन कोर i3-10100F LGA 1200 सॉकेट के साथ ये भी आता है। इसमें आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलेगा। इस पीसी के अंदर जो मैं पावर सप्लाई लगाने जा रहा हूँ वो है कूलर मास्टर की E-Lite 400 वोल्ट की पावर सप्लाई दी हुई है। आप लोगों को पता ही है कूलर मास्टर की कितनी अच्छी पावर सप्लाई आती है। मैं इसमें लगाने जा रहा हूँ आसूस का 2 GB का DDR5 ग्राफिक्स कार्ड, NVIDIA का GeForce GT 710 और मैं इसमें लगाने जा रहा हूँ सिलिकॉन पावर की 256 GB की NVMe SSD। और इसकी मैं वारंटी की बात करूँ तो 5 ईयर की वारंटी आपको इसमें मिल जाएगी। और मैं इसमें जो लगाने जा रहा हूँ वो है ड्यूल रैम 8 GB की 16 GB की किट दी हुई है, क्रिस्टल कंपनी की है। और ये यहाँ लिखी हुई है गेमिंग मेमोरी और ये आपको एक अच्छी स्पीड प्रोवाइड करवाएगी। 3000 मेगाहर्ट्ज़ की ये आपको रैम देखने को मिल रही है। मैं इसमें लगाने जा रहा हूँ जेब्रोनिक्स की गेमिंग कैबिनेट क्रोनस मॉडल है और आपके सामने दिख ही रही है। और मैं इस पीसी को करता हूँ रेडी।
Peace. Homie, I'm good. Yeah. Well, in that case, we might as well enjoy ourselves. तो फ्रेंड्स ये था अंडर 30,000 में जो मैंने पीसी बिल्डअप किया और मैंने अभी इसकी परफॉर्मेंस आप लोगों को टेस्ट कराई। मैंने इसमें GTA 5 गेम भी इसमें खेला और मेरे को काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिली है। और अगर आपको इन सारे कंपोनेंट्स के बारे में अगर आपको जानना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा आपको, वहाँ जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हो। बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगा। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.